पटाखा। भाई ये देखो, आज हमारे पास है दो धमाकेदार पटाखे, मिर्ची पटाखा और सीको पटाखा। देखते हैं कौन देगा ज्यादा साउंड और कौन रहेगा ज्यादा सेफ। सबसे पहला आता है मिर्ची पटाखा। नाम में छोटा पर काम बहुत तीखा। ये रहा मिर्ची पटाखा। इसकी लाइटिंग और आवाज दोनों जबरदस्त होती है। और ये है सीको पटाखा। एक बात ध्यान से, सबसे पहले सुरक्षा। हमने पहने हैं ग्लव्स, ये हमारे ग्लव्स हैं और ये हमारा गॉगल्स है। हम सबको डिस्टेंस से करेंगे लगभग 4 या 5 फीट की दूरी से। तो चलिए शुरू करते हैं। चलो अब करते हैं पहला टेस्ट मिर्ची पटाखे का। तो चलिए चलते हैं अब मिर्ची पटाखे की तरफ। ओ भाई, आवाज तो छोटी जगह के लिए काफी है। और ये है सीको पटाखा। अब बारी सीको पटाखा की। वाह, इसने तो पूरा माहौल ही हिला दिया। तो भाई नतीजा साफ है, मिर्ची पटाखा छोटा सही पर आवाज साफ है। याद रखो, मजा तभी आएगा जब सेफ्टी साथ हो। तो भाई इनको अब उतार दे, तब अपना काम हो गया है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ठोक दो भाई, और ऐसे एक्सपेरिमेंट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मजा लो और सेफ रहो। हैप्पी दिवाली एंड सेफ दिवाली।